So hello everyone, this is Anshul Awasthi and welcome to the online teaching and learning process. Subject BEE, second semester, topic AC circuits and subtopic three phase circuits. So friends, we have discussed so far AC circuits, single phase. हमने उसके बारे में सारी चीजें पढ़ी. अगर ओवरव्यू देखें लास्ट लेक्चर्स के तो इंट्रोडक्शन टू एसी सिस्टम डन, मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ वोल्टेज एंड करंट डन. किस तरीके से करते थे आप? दैट एसी सिस्टम में वोल्टेज इज डिफाइंड एज Vt इक्वल टू Vm sin omega t, where Vt is instantaneous value, this is peak value, this is angular velocity, and unit is angular frequency, you can say. Sorry. Unit is radian per second. Yes. And IT was defined as Im sine omega t plus minus phi. So overall, this is same. This is instantaneous value. Peak value, omega is radian, and this phi is known as phase angle. So this was mathematical expression. Phasor representation we have seen, what is lagging, what is leading, and an AC waveform. AC sinusoidal waveform. Sorry. This is this. It is can be represented as a arrow rotating. This arrow length is, since in AC power calculation RMS value matters, so that's why this length is RMS value of quantity. Right. QU is there, right? So we have seen basic definitions. I have not mentioned here, like RMS value, average value, some factors, form factor, factors in factor. Peak factor, this is done, right? RMS value, अगर फॉर्मूला अब है तो आपको वीडियो पॉज करना है, उसका फॉर्मूला लिखना है, एवरेज वैल्यू, फॉर्म फैक्टर, पीक फैक्टर भी लिखना है. सो फेजर रिप्रेजेंटेशन वाज डन. एसी विद वेरियस लोड विद आर, तो मैं थोड़ा रिपीट कर दूं, वोल्टेज एंड करंट बोथ आर एंड, बोलो बोलो, आई होप यू नो same phase. So if you are doing voltage, so current is also in same phase, so phi between V and I is equal to 0. In L,
voltage is leading with respect to current. So if current is this, then voltage will be like this. This is 90 degree angle. So phi between V and I is equal to 90 degree. And ek relation yahan pe aur tha ki V upon I is equal to Z is equal to JXL, where XL is equal to omega. कैपेसिटर सर्किट्स की बात करें तो वोल्टेज लैग करता है करंट से. सो इफ करंट इज दिस देन वोल्टेज विल बी लाइक दिस. दिस एंगल इज 19. अगेन रिलेशन इज V upon I is equal to Z is equal to minus JXC. So here XC is equal to 1 upon omega C. In RL RC circuit, see R कोशिश करेगा कि वोल्टेज करंट सेम फेज में हो, और L और C कोशिश करेगा, अगर L है तो वो कहेगा वोल्टेज आगे हो 90 डिग्री और सी बोलेगा कि वोल्टेज नीचे हो. तो दोनों के केस में एक इंटरमीडिएट टर्म आता है. अगर थोड़ा इधर देख लो, अगर आरएल सर्किट है, केवल डिवीजन कर रहे हैं हम लोग, अगर आरएल सर्किट है विदेशी सप्लाई, सो वी इक्वल टू वी एम साइन ओमेगा टी. This is R L, so plus minus V R plus minus V L. Suppose current I is flowing, so I is equal to I R is equal to I L, right? So if you talk about V R and I R, so both are in same phase, and if you talk about V L and I L, so both are at 90 degree. VL will be leading by 90 degree. Since current is same, तो हम current को reference अगर माने, this is I. So this will be VR because we are in same phase, or VL will be 90 degree. और यहाँ से अगर KVL आप लगाओ तो VS is equal to VR plus VL. So आपको इसका resultant देखना पड़ेगा. This is VS. तो अभी देख रहे हो आप कि जो करंट और वोल्ट VS और करंट के बीच में जो एंगल है, that is not 90 degree. This is something phi. बिकॉज रेजिस्टेंस कोशिश करेगा कि वो जीरो एंगल रहे और इंडक्टर बोलेगा 90 डिग्री रहे, तो एक बीच वाला रास्ता, और जो जितना स्ट्रॉन्गर एंगल उसकी तरफ टेंड करेगा. तो टेन फाइव इज इक्वल टू वी एल अपॉन वी वी एल आई एक्स एल अपॉन आई आर आई से आई गया. सो टेन फाइव इज इक्वल टू एक्स एल अपॉन आर इज इक्वल टू ओमेगा एल अपॉन. So if you are increasing omega or L anything, the phi angle will increase. If you are increasing the distance, then phi angle will increase. In same way, you can write for RC circuit or RLC circuit. RLC circuit में हम लोगों ने resonance circuit देखा था, series resonance and parallel resonance. So first of all, resonance is not possible with one type of energy storing element. That is L or C. अगर सर्किट में केवल एक ही एनर्जी, एक ही टाइप का एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट है, तो रेजोनेंस पॉसिबल नहीं, जैसे आर एल या आर सी. तो आपको दो डिफरेंट टाइप के एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट होने चाहिए, जैसे L और C. तो आर एल सी, आर एल सी सर्किट में रेजोनेंस पॉसिबल है. रेजोनेंस होता क्या है, तो एट रेजोनेंस कंडीशन अगर सर्किट बनाए हम R
अगर सर्किट देखें इसमें तो तीनों फिजिकली तीनों हैं, फिजिकली ऑल आर प्रेजेंट, राइट। बट एट रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, और यू कैन से रेजोनेंस कंडीशन, फिजिकली तो प्रेजेंट है बट नॉट टेक्निकली। टेक्निकली एल एंड सी आर नॉट प्रेजेंट बिकॉज इफेक्ट ऑफ एल एंड सी इज नॉट सीन इन द करेंट। सो सर्किट बिहेव्स एज ए प्योरली रेजिस्टिव सर्किट। It means effect of inductance is cancelled by effect of capacitance. जब आप न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो आपको कई तरीके हैं इसको सॉल्व करने के, फेजर से भी कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं। एक सिंपल तरीका ये है कि यू फाइंड जेड इक्विवेलेंट आर प्लस जे एक्स सर्किट का एंड मेक द imaginary part is equal to zero and you will get omega, right? In same way parallel resonance circuit also, this मैं आपको बता दूं, इसको बोलते हैं acceptor, इसको बोलते हैं rejector, मैंने क्लास में आप किया है। Types of power, apparent power denoted by V into I, unit is VA, sorry, not R, this is VA only, volt ampere, right? VA, KVA, MVA, kilo, mega, something. Reactive power is given by VI sin phi and unit is VAR, so VAR, KVAR, MVAR. Active power mathematically is given as VI cos phi and unit is watt, kilowatt, megawatt. Concept of power factor, मैं बताया था power factor बहुत important है because power factor ही decide करता है, देखो ultimately the power which is really utilized is active power. जिसका आप वास्तव में यूज कर रहे हैं वो क्या है, एक्टिव पावर। और एक्टिव पावर है क्या, अगर जनरल लिखें आप ऊपर के फॉर्मूले से, एक्टिव पावर इज इक्वल टू अपरेंट पावर इनटू कॉस फाई। अपरेंट पावर का कुछ पोर्शन एक्टिव पावर में कन्वर्ट हो रहा है, तो कितना पोर्शन, तो पावर का कौन सा फैक्टर एक्चुअल हम यूज कर पा रहे हैं उसको बोलते हैं पावर फैक्टर। आइडियली आप बता दो आइडियली क्या होना चाहिए, आइडियली सो cos phi इक्वल टू 1। आइडियली जितनी भी पावर हम ले रहे हैं बाहर से वो सारी सारी हम यूटिलाइज कर ले, बट ऐसा होता है, दिस इज ड्रीम कंडीशन। सो वी विल ट्राई टू मेक इट यूनिटी, तो यूनिटी पावर फैक्टर इज आइडियल कंडीशन, राइट। और पावर फैक्टर हम घर के लिए इतना मैटर नहीं है लेकिन इंडस्ट्री के लिए इंपॉर्टेंट है,
बिकॉज सेम अगर पावर फैक्टर 0.5 है इन केस, एक मैं एग्जांपल आपको देता हूँ पावर फैक्टर कैसे इफेक्ट करता है कि लोड इज 5 किलोवाट, वीआरएमएस इज 200 वोल्ट एंड पीएफ 1 इज 1 एंड पीएफ 2 इज 0.5। पहली कंडीशन में पावर फैक्टर 1 है, दूसरे कंडीशन में पावर फैक्टर 0.5 है। तो जब पावर फैक्टर 1 है केस 1 एंड पीएफ इज 1, देन आई रिक्वायर्ड इक्वल टू I required is equal to I RMS 1 is equal to P upon V cos phi, right? So P is equal to what? 5000 upon V kitna 200 into I power factor, that is 1. So what is the 25 एम्पियर चाहिए उसको 5 किलोवाट लोड के लिए, जो करंट खींचेगा वो 25 एम्पियर। केस टू व्हेन पीएफ इज इक्वल टू 0.5 आई रिक्वायर्ड इज इक्वल टू आई आर एम एस टू इज इक्वल टू पी अपॉन बी कॉस 5 एम्पियर कॉस 5 टू is equal to 5000 upon 200 into 0.5, so this is 50 ampere. आप देख सकते हैं, मतलब सेम पावर के लिए अगर पावर फैक्टर आपका जस्ट हाफ हो जाए तो आपको जस्ट डबल करंट खींचनी पड़ रही है। तो आप घर पे जो डोमेस्टिक एप्लीकेंट्स हैं, डोमेस्टिक एप्लीकेशन के लिए आप जो बिल दे रहे हैं वो दे रहे हैं पी पे। इंडस्ट्रियल पे बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस लगते हैं, दे पे फॉर एस, दैट इज बी आई। तो फॉर केस वन पी इक्वल टू 5000 एंड एस इक्वल टू ऑल्सो 5000। फॉर केस टू P is equal to 5000 only and S is equal to 10,000 V into I. तो गांव वाले बिल इस पे देता है, उसको पता है कि दोनों केस में भी अगर ब्लेजर है डोमेस्टिक एप्लीकेशन है तो वो 5000 के लिए पे करेगा, लेकिन अगर इंडस्ट्रियल है तो उसको 10000 के लिए पे करना पड़ेगा। तो इंडस्ट्री पीपल आर मोर वरीड अबाउट पावर फैक्टर। कॉन्सेप्ट ऑफ वन यूनिट एनर्जी, आपके घर में जो यूनिट आती है कि आपको पता भी होगा कि कितने यूनिट है कितने है, तो एक यूनिट होता क्या है, तो वन यूनिट इज डिफाइंड एज 1 kWh। सो व्हाट इज 1 kWh? सो इफ 1 kW और 1000 वाट लोड इज कंटिन्यूअसली कनेक्टेड टू द सप्लाई फॉर 1 hour, it consumes 1 kWh energy. So, and this kWh is energy only, because what is the formula of work? Power. Power is equal to rate of work done. So, what is W? P
into dt. So P is what, and this is time. So unit is energy only, work is energy only. तो अगर आप 1 किलोवाट का लोड 1 घंटे के लिए चला रहे हैं तो आपने 1 यूनिट पावर कंज्यूम कर ली, और एमपी में इसका जो रेट है वो 7.5 आई थिंक आरएस पर यूनिट, मतलब आपने 7.5 रुपए की बिजली खर्च कर ली। तो इस तरीके से आप अपने घर में, एक अभी चूंकि घर में खाली बैठे हैं तो आप इतना देख सकते हैं कि आपके घर में कितना लोड है। टोटल लोड आप कितना लोड यूज कर रहे हैं, मतलब फिर उससे आप एनर्जी देख लीजिए। बल्ब कितने का, उन्होंने कहा 20 वाट सीएफएल, 5 वाट फ्रिज, 100 150 वाट, तो उस तरीके से कितने घंटे चलती है उस तरीके से आप एनर्जी कैलकुलेट करें, एनर्जी कैलकुलेट करो, फिर आप यूनिट कैलकुलेट करो, फिर आप अपना बिल कैलकुलेट करो, और फिर आप टैली करो कि जो आता है वो सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। न्यूमेरिकल हमने असाइनमेंट में देखे, और आर एल सी आर एल आर सी ये सारे न्यूमेरिकल हमने करे हैं और आप लोगों ने अच्छी तरीके से किए भी हैं, असाइनमेंट भी दिया, आपको सबमिट भी करनी थी। सो दिस वाज ऑल अबाउट सिंगल फेज एनर्जी सिस्टम, एसी सिस्टम वी हैव डिस्कस्ड इन प्रीवियस लेक्चर्स। नाउ टर्न केम फॉर पॉलीफेज सिस्टम्स। अगर सिंगल फेज सिस्टम की बात करें, सिंगल फेज सिस्टम, तो आपको इसको यूजर तक भेजने के लिए 2 वायर चाहिए। अल्टीमेटली ये 2 के बन सकते हैं, या फिर आप कॉपर यूज करो, कॉपर जो कि होता नहीं ज्यादातर यूज, और एल्यूमिनियम। सिंगल फेज सिस्टम में जो पावर ट्रांसफर हो रही थी, दैट इज इक्वल टू, यू कैन से एस इक्वल टू वी आई एंड पी इक्वल टू वी आई कॉस वाई। तो वी आई पावर भेजने के लिए आपको 2 वायर चाहिए। दूसरा, इस करंट से अगर बायो सर्वर्ट आप फॉर्मूला हमने मैग्नेटिक सर्किट पढ़ा है, तो अगर इस करंट से, सिंगल फेज करंट से आप बी बनाते थे, बी इक्वल टू म्यू नॉट बाई 4 पाई आई डी एल क्रॉस आर अपॉन आर क्यू इंटीग्रेशन। सो सिंस बी इज प्रोपोर्शनल टू आई, इफ यू नेग्लेक्ट सेचुरेशन, so 5% to I, so if I is equal to Im sin omega t, then phi is equal to also phi m sin omega t. So single phase AC से जो magnetic field बनता था, that is pulsating. Magnetic field generated is पल्सेटिंग, मतलब एन एस। अगर आप यहां पे आप वायरिंग कर रहे हो, यहां पे करंट आई इक्वल टू आई एम साइन ओमेगा टी दे रहे हो, तो आपको यहां पे एन मिलेगा, यहां पे एस मिलेगा, फिर कुछ समय बाद यहाँ पे S, यहाँ पे N, फिर कुछ समय बाद यहाँ पे N, यहाँ पे S, मतलब पल्सेटिंग। तो ये सिंगल फेज का था। तो सिंगल फेज में पावर वी आई ट्रांसफर करने के लिए आपको 2 वायर चाहिए, तो और दूसरा जो मैग्नेटिक फील्ड था वो पल्सेटिंग था। मैं ये क्यों बता रहा हूँ, मैं आपको बाद में बताऊंगा।
जरूरत ये पड़ी, नीड वॉज हाउ टू रिड्यूस द कॉस्ट ऑफ पावर. अगर पावर की बात करें तो देयर आर थ्री मेजर पार्ट्स, दैट इज जनरेशन, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन. So, for considering all these effects, we shifted to polyphase systems. The polyphase means the two phase, three phase, four phase, five phase, six phase, dot dot dot, n phase. Among all these options available from second phase, third phase, four phase, five phase to n phase, we choose in third phase. There are mathematical proofs which indicate that three phase system was most economical. अगर थ्री फेज सिस्टम की बात करें तो मतलब जो सिंगल फेज है आपका, इस टाइप के तीन, तो कितने वायर चाहिए आपको भेजने के लिए? तीन, एक दो और तीन. अभी आप कनेक्ट कर दो बैकग्राउंड, और पावर आप कितनी भेज सकते हैं? थ्री टाइम्स. और आपने वायर कितना बढ़ा, वायर कितने हो गए? तीन. तो अगर आप सिंगल फेज से कंपेयर करो तो सिंगल फेज में आप पावर कितनी भेजते थे? वी आई, कितने कंडक्टर, कितने? दो. यहां पे आप पावर कितनी भेज रहे हैं? थ्री वी आई. एंड कंडक्टर कितने? तीन के. तो इस तरीके से भी आप देखो, कुल एक कंडक्टर बढ़ाया अपनी पावर तीन गुनी, आपने ट्रांसफर कैपेसिटी बढ़ा दी, इसलिए यूज करते. मैं मैथमेटिकल प्रूफ इसका दूंगा. इसलिए ये हिस्ट्री थी थ्री फेज सिस्टम की. और दूसरा थ्री फेज सिस्टम, कोई भी पॉलीफेज सिस्टम, creates rotating magnetic field, most important. तो कई लोग पूछते भी कि जब पॉलीफेज सिस्टम, अगर कुछ लोग बोलते हैं कि हम सिंगल फेज से थ्री फेज क्यों गए, क्योंकि जो थ्री फेज सिस्टम है वो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं. तो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड तो कोई भी पॉलीफेज सिस्टम बना देगा, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स. तो फिर बात आती है कि थ्री फेज पे क्यों गए, किसी भी जा सकते थे. तो ये अच्छा क्वेश्चन है, आप कभी सोचना, और मैं आपको इसका प्रूफ भी दूंगा. मैंने कुछ मैथमेटिक्स की है, आई विल प्रोवाइड यू. खैर अब हम मान के चल रहे हैं कि जब दुनिया यूज कर रही है तो कुछ ना किसी रीजन से कर रही होगी, तो हम लोग उस पर भी दिमाग नहीं लगाते. मैं आपको मैथमेटिक्स दूंगा. तो थ्री फेज सिस्टम, लाइक सिंगल फेज, V is equal to Vm sin omega t. This is single phase system. So three phases are there.
we usually name this R phase, Y phase, B phase. Mathematically, VR is given as like Vm sin omega t, Vy is equal to Vm sin omega t minus 2 pi by 3, and V is equal to Vm sin omega t minus 4 pi. See, the total angle is 360 degree only. अगर एक फेज इधर है और तीनों को आपको इक्वी डिस्टेंस प्लेस्ड करना है, तीनों को सेम एंगल पे, से मतलब बराबर बराबर के एंगल पे डिस्प्लेस करना है, तो आप क्या क्या तरीका है, 360 बाई 3 दैट इज 120, एक 120 डिग्री पीछे और उससे भी 120 डिग्री पीछे. सो दिस इज वी आर, दिस इज वी वाई एंड दिस इज वी. सो दिस इज, this angle is 120, this is also 120. So Vm sin omega t, Vm sin omega t minus 2 pi by 3, and 120, 120 to 4 pi by 3. So this can be also seen from this point of view. Agar yahan se Vb dekho, to this is Vm sin omega t plus 120. So this is also written as Vm sin omega t plus 120. So this is the mathematical equations of three-phase system. Same sub instantaneous value, RMS value, average value, same three-phase आपको निकालना. तो three-phase system, supply system actually दो तरीके के. Balanced and unbalanced. Balanced means all phases are having equal magnitude. Means RMS value or max or peak value for all three phases is same. Second thing, angle between all three phases is 120 degrees. अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई कर रही हैं, तो जो सप्लाई सिस्टम वो क्या है, बैलेंस्ड है. बैलेंस्ड मतलब मैग्नीट्यूड Vm इज कांस्टेंट फॉर सभी के लिए बराबर Vm, और सभी के बीच में 120 डिग्री एंगल और 2 पाई बाई 3 डिग्री एंगल होना चाहिए, तो बैलेंस सप्लाई. और अगर इनमें से एक भी कंडीशन फॉलो नहीं हो रही है, तो अनबैलेंस. अगर आप ड्रॉ करें सब थ्री फेज को, तो कैसे डील करेंगे, ड्रॉ करेंगे, तो ये एक अपने आप में प्रैक्टिस वाली बात है. और आप कैसे करना है, तो मैं आपको थोड़ा इंस्ट्रक्ट कर सकता हूँ आपको किस तरीके से करना है. सो सपोज दिस इज, सो दिस इज ओमेगा टी. साइन बनाने के लिए क्या है, साइन का टाइम पीरियड कितना होता है किसी भी साइन का, सो दिस इज साइन थीटा का 2 पाई. सो पाई एंड 2 पाई, पाई 0 टू पाई पॉजिटिव साइकिल एंड पाई टू 2 पाई नेगेटिव साइकिल. तो आई विल डिस्ट्रीब्यूट इन पाई. सो पाई पाई पाई. अभी आपको 120 डिग्री का डिले देना है, 120 आगे 120 पीछे, तो 120
आगे पीछे कैसे दोगे, मीजर कैसे करोगे, तो 60 के डिवीजन हम बना लें, 60 डिग्री के, तो 60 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
Vm sin omega t. By क्या था? Vm sin omega t minus 120 degree or 2 pi by 3. V is equal to Vm sin omega t minus 240 degree or 4 pi by 3. तो अगर सबसे पहले हम वी आर खींच रहे हैं, ठीक है, तो वी आर इज लाइक दिस, ये मैग्नीट्यूड दोनों का सेम होना चाहिए, तो मेरा थोड़ा गंदा ड्रॉइंग है, ठीक है। वी बाई, अच्छा एक चीज कहो, टी इक्वल टू जीरो पे, टी इक्वल टू जीरो, ये एंगल जीरो कब हो रहा है, ये वाला एंगल जीरो कब हो रहा है एट टी इक्वल टू जीरो, ये एंगल कब जीरो होगा एट, ये एंगल कब जीरो हो रहा है ओमेगा टी इक्वल टू जीरो पे, ओमेगा टी इक्वल टू जीरो, ये एंगल कब जीरो होगा ओमेगा टी माइनस 120 का एट 120, और ये एंगल कब जीरो होगा नीचे वाला, दैट इज एट 240। तो सेम वेवफॉर्म रहेगी साइन की, लेकिन स्टार्ट कहां से होगी, यहां से। सो मैं येलो नहीं है, मेरे पास ग्रीन है, तो मैं यहां से स्टार्ट हूं, यहां से निकलनी चाहिए। सिमिलरली बी बी, ये कहां से स्टार्ट होगा, 240 से स्टार्ट होगा, तो मैं ब्लू ले लेता हूं, अगर नीचे देखो तो इन सेम वे ग्रीन को अगर पीछे थोड़ा खींचो तो 60 60, मतलब 90 पे मैक्सिमम होगा यहाँ पे, इस तरीके से आप थ्री फेज खींच सकते हैं बी थ्री फेज वेवफॉर्म। प्रैक्टिस आपको करना है कि थ्री फेज खींचना है आपको आ गया कि नहीं आ गया, अच्छा लगेगा आपको अगर अच्छी खींचने लगी तो, परफेक्ट। ये तो थ्री फेज सिस्टम हो गया, थ्री फेज सप्लाई सिस्टम। अगर थ्री फेज सप्लाई सिस्टम बैलेंस्ड है फॉर बैलेंस्ड थ्री फेज सिस्टम, दैट इज सप्लाई साइड सप्लाई साइड, तो एक तो ये तरीका है, देख के आप कर लो उसको, एंगल्स मैग्नीट्यूड सेम है, एंगल सेम है, अदरवाइज फॉर थ्री फेज बैलेंस सिस्टम वी आर प्लस वी वाई प्लस वी बी इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो। और ये आप प्रूफ कर सकते हैं कैसे, वी आर क्या है, वी एम साइन ओमेगा टी प्लस वी एम साइन ओमेगा टी माइनस 120 प्लस वी एम साइन ओमेगा टी प्लस 120 और माइनस 240 इक्वल टू, ये कैलकुलेट कर लो आप, और ये कैलकुलेट आप कर सकते हैं ना, और प्रूव करना कि ऐसा आ रहा है कि आपका नहीं आ रहा, तो बैलेंस कंडीशन चेक करने के लिए ये भी। थ्री फेज लोड की बात करें तो there are only two ways to connect a load, two ways only, number one star connection, star connected load, second one delta connected। star connected means आपने star delta transformation पढ़ा है, अगर तीन बल्ब हैं बल्ब वन
दो वायर मिल गई आपको इसके, दो वायर इस बल्ब के और दो वायर इस बल्ब के। स्टार कनेक्शन करने के लिए आपको इनका एक एक वायर कॉमन कर देना है और नेक्स्ट वायर, तीन वायर निकले तो थ्री फेज कनेक्ट करने के लिए। दिस इज आर टर्मिनल, दिस इज वाई टर्मिनल, दिस इज बी टर्मिनल। अगर इक्विवेलेंट सर्किट के साथ खींचो तो बल्ब इज नथिंग बट रेजिस्टेंस ओनली, इट इज रेजिस्टेंस ओनली। सो देर आर थ्री रेजिस्टेंसेस, वन ऑफ टर्मिनल इज शॉर्ट सर्किटेड विद ईच अदर एंड अनदर वन इज फॉर कनेक्टिंग सप्लाई। आर वाई एंड आर, दिस इज वाई, इन सेम वे डेल्टा कनेक्टेड लोड। तो अगर डेल्टा कनेक्शन में कनेक्ट करना है आपको तो बल्ब आप लो सेम, दो टर्मिनल दो टर्मिनल, डेल्टा कनेक्शन में करने के लिए आपको क्या करना है, आपको इसको इसको कनेक्ट करना है, इसको इसको कनेक्ट करना है और इसको इसको कनेक्ट करना है और एक एक वायर बीच से निकाल लेना जहां भी कनेक्शन किया। R, Y, अगर हम नंबरिंग कर दो तो आपके लिए आसान हो जाएगा। सपोज दिस इज लाइक, सपोज दिस इज R1, R2, दिस इज Y1, Y2, दिस इज B1, B2 एंड सो इफ यू आर पुटिंग रेजिस्टेंसेस लाइक दिस R1, R2, Y1, Y2 एंड B1, B2, सो हाउ यू आर कनेक्टिंग R1, R2 टू Y1। Y2 टू B1 एंड B2 टू R1 एंड यू आर कनेक्टिंग सप्लाई फ्रॉम दिस इज डेल्टा कनेक्शन। सो देर आर ओनली थ्री वे, टू वेज टू कनेक्ट ए लोड, स्टार कनेक्शन एंड डेल्टा कनेक्शन। इन बोथ ऑफ दीज लोड्स For both of these loads, there are two quantities, two types of quantities, phase quantities and क्वांटिटीज। फेज क्यों मैं आपको बताता हूं, सपोज दिस इज स्टार कनेक्शन, सपोज क्या वो है,
So this is individual phase. So voltage across this is phase voltage, current through this is phase voltage, phase current, right? This is phase resistance, you can think of. And so these quantities are phase quantities. Quantities seen from this side, line to line, this is line quantities. Voltage across both of line. So this is VLL. Volt current through this line. Line current. So line current, line voltage. Here phase current, phase voltage. So ये लेसन आता है कि लास्ट टॉपिक अभी का आज का लेसन बिटवीन फेज एंड क्वांटिटीज फॉर स्टार एंड डेल्टा डॉट. So first of all, case one, star load, right? So star load के लिए अगर मैं यहाँ पे star बना दूँ, this term is known as N, neutral point, right? This is known as neutral point, and this is R. Star load will be known as balanced load. Load भी दो तरीके के, balanced unbalanced. तो balanced होगा कब? When impedance of each phase will be identical. मतलब ऐसा नहीं यहां पे R1 हो गया, यहां पे R2 हो गया, यहां पे R3 हो गया, नहीं, सभी का सेम होना चाहिए. तो बैलेंस लोड, अदरवाइज अनबैलेंस लोड. ठीक है, ध्यान रखना. तो ये सप्लाई सिस्टम, suppose phase voltage is change, this is VR, this is VY, and this is V. Suppose phase voltage, ये phase voltage मैंने बोला ना phase के बीच में, ये क्वांटिटी जो है, ये क्वांटिटी, दिस इज फेज क्वांटिटीज, राइट? फेज क्वांटिटीज. सपोज वी आर सेम वी एम साइन ओमेगा टी, वी वाई इज इक्वल टू वी एम साइन ओमेगा टी माइनस टू पाई बाई थ्री, एंड वी इज इक्वल टू वी एम साइन ओमेगा टी प्लस टू पाई बाई थ्री. सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस? This is R, this is Y, this is B. So what is the voltage across this and this? This and this. What is the current? This is IL R, IL Y, line current IL B. This is I phase R, this is I phase Y, and this is I phase B. So from circuit it is clear, केवल circuit देखने से, क्योंकि जो current यहां पर होगी वही current यहां पर होगी. तो star connection, in star connection it is clear that I
LR is equal to I HR. So line current is equal to general line current is equal to line current is equal to phase current. लेकिन voltage same नहीं है. अगर आप V इस voltage की बात करें R और Y के बीच में, R और Y के बीच में ये voltage, या R और B के बीच में, या फिर Y और B के बीच में, तो R और Y के बीच में this is B R Y, B Y B and B B R. So B R Y अगर KVL आप लगाओ, so B R Y यहाँ plus और यहाँ minus, so B R Y is equal to KVL लगाओ तो सबसे आपको मिला plus minus V R and minus plus so minus V Y. In same way V Y minus V B, in same way V B minus दिया. तो अगर आप इसको आप सॉल्व करो, अगर V R Y is equal to V R minus V Y, so this is V M sin omega t minus V M sin omega t minus 2 pi by 3. So V M common आप लो, so this is sin omega t minus sin omega t minus 2 pi by 3. Sin C minus sin D. So, 2. What's sin C minus sin D? 2 sin C minus D by 2. So, this is 2 pi by 3 by 2. And cos C plus D by 2. So, this is omega T plus 2 pi by 3 by. Sorry, this is minus plus 1. मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया ना, पहला वाला टर्म मैंने डायरेक्ट लिख दिया तो आप देख लें. So this is VR by is equal to 2 VM. So this is sine pi by 3 is root 3 by 2 and this is cos. ये भी सी लिखता हूँ. So this is cos omega t minus pi by 3. So अगर आप इसको sin के टर्म में लिखें तो 2 vm, अच्छा ये सीधा लिख दो ना, ये कट गया सीधा, तो this is under root 3 vm. और साइन पाई बाई टू प्लस थीटा इज कॉस थीटा, राइट. सो साइन पाई बाई टू प्लस थीटा ओमेगा टी माइनस पाई बाई थ्री. सो दिस इज रूट थ्री वी एम साइन ओमेगा टी प्लस पाई बाई थ्री वी आर वाई. सो यहां से क्या निकला कि लाइन वोल्टेज इक्वल टू root 3 times of phase voltage. Second thing, VRY is leading by, this is 16, 6 ना सर, आप देख नहीं रहे हैं, आपने भी शायद देखा नहीं होगा, आई होप देख लिया होगा. सो दिस इज पाई पाई बाय 6 ना, सो बाय पाई बाय 6 रेडियन लीडिंग टू वी आर. इन स्टार कनेक्शन
जो फेज वोल्टेज है वो लाइन वोल्टेज से √3 कम एंड लाइन लाइन करंट इज इक्वल टू फेज करंट। इसको आप फेजर डायग्राम से भी देख सकते थे कि अगर आपको फेज वोल्टेजेस पता है लाइक दिस, अगर आपको ये स्ट्रेट लाइन मान लो, दिस इज वी आर, दिस इज वी वाई, दिस इज वी वी, आपको वी आर वाई निकालना है। वी आर वाई इक्वल टू व्हाट, वी आर माइनस वी वाई। सो इफ वी वाई इज दिस तो वी माइनस वाई इज जस्ट अपोजिट। क्या हो रहा है मेरे साथ? अगर इसका उल्टा खींचो आप, इसका उल्टा ये माइनस बी वाई और इन दोनों का सम, दिस इज नथिंग बट वी आर प्लस माइनस बी वाई। तो इन दोनों का अगर सम देखो आप, दिस इज वी आर वाई। सो ये एंगल कितना 120 डिग्री, ये एंगल कितना 60 डिग्री, और दोनों बराबर है मैग्नीट्यूड में, तो दिस इज 30 डिग्री। तो वी आर बाई बी आर से कितना एंगल लीड कर रहा है, 30 डिग्री कर रहा है, कर रहा है। मैग्नीट्यूड अगर देखो तो वी आर वाई इक्वल टू मैग्नीट्यूड अगर देखो तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट फॉर्मूला आपको ट्रेपेजियम पैरेललोग्राम रूल। सो वी आर स्क्वायर प्लस माइनस वी वाई स्क्वायर प्लस 2 VR ना, 2 VR इंटू माइनस वी वाई इंटू कॉस, एंगल कितना है 60 डिग्री। सो दिस इज मैग्नीट्यूड कितना बी एम स्क्वायर, इसका भी बी एम स्क्वायर प्लस 2 VM² कॉस 60 इज 1/2। सो दिस इज, सो व्हाट इज 3 VM², सो दिस इज √3। तो एंगल इज √3 टाइम्स एंड लीडिंग बाय 30 डिग्री। तो फेजर से भी आप देख सकते हो, बुक में दिया होगा आप। इन सेम वे केस टू, ये आपके लिए होमवर्क है, मैं केवल डायग्राम खींचता हूं एंड डेल्टा कनेक्टेड। सो डेल्टा कनेक्शन के लिए क्या, अगर दीज आर फेज क्वांटिटीज एंड यहां से दिस इज आई आर आई वाई, आई बी, यहां पे वोल्टेज, यहां पे वोल्टेज और यहां पे वोल्टेज, दीज ऑल आर लाइन क्वांटिटीज। सो सपोज दिस इज आई आर है, सो दिस इज आई आर, दिस इज आई वाई एंड दिस इज आई बी एंड एंड लोड इज बैलेंस्ड। लोड इज बैलेंस्ड मीन्स जितने भी रेजिस्टेंस, तीनों रेजिस्टेंस है, तीनों इक्वल वैल्यू के हैं एंड सप्लाई इज बैलेंस्ड। सो सपोज आई आर इज इक्वल टू आई एम साइन ओमेगा टी, सो आई वाई इज इक्वल टू आई एम साइन ओमेगा टी माइनस 2π/3 एंड आई बी इक्वल टू आई एम साइन ओमेगा टी प्लस 2π/3। सो
यहां से अगर IRL की बात करें इस, तो साफ साफ इस डायग्राम से साफ साफ दिख रहा है कि फेज वोल्टेज इक्वल टू लाइन वोल्टेज, इसके क्रॉस वोल्टेज इज नथिंग बट इसके क्रॉस वोल्टेज. सो इन केस ऑफ डेल्टा कनेक्शन फेज वोल्टेज बराबर लाइन वोल्टेज. लेकिन अगर आप करंट की बात करें तो करंट इज नॉट सेम. सो आई फेज इक्वल टू आई एल बाई रूट थ्री, ये आपको प्रूफ करना है. यहां से कैसे करोगे, यहां पे डायग्राम से अगर देखो तो आई आर एल इक्वल टू आई आर माइनस आई बी, आई वाई इक्वल टू आई वाई माइनस आई आर, आई आई बी एल इक्वल टू इसको अगर आप यहां पे एक एक काम करो, सॉरी यहां पे बी बोल दो, यहां पे आर बोल दो. सो दिस इज आई वाई एंड दिस इज आई बी. सो दिस इज आई वाई, बड़ा कोई दिक्कत नहीं है. वो ये है कि जो आपने माना है वो थोड़ा पिछले वाले से थोड़ा डिफरेंट आ जाएगा, तो आप इस तरीके से मान. सो दिस इज आई वाई एंड दिस इज आई बी एंड आई बी एल इक्वल टू, सो दिस इज so this is I by L and this is I B L. So I B L is equal to I B minus I R. So इन तीनों को आपको कैलकुलेट करना है और आपको फाइंड करना है कि क्या ऐसा रिलेशन आ रहा है कि नहीं. अगर आ रहा है देन वेरीफाई. सो थैंक यू वेरी मच फॉर स्टेइंग कनेक्टेड. और इस तरीके से हमने थ्री फेज के बारे में, उसकी सप्लाई क्या होती है क्या नहीं होती है, लोड कितने तरीके के, बैलेंस अनबैलेंस, कितने कनेक्शन होते हैं, थ्री फेज सिस्टम के बारे में बेसिक्स, फेजर डायग्राम, पॉलीफेज सिस्टम क्यों चूज किया गया, और पिछले लेक्चर्स का जो भी हमने पढ़ा अभी तक उसका रिवीजन. सो आई होप यू गॉट इट. थैंक यू वेरी मच.